मैं हूं डॉक्टर रानू मेहता और आज मैं बात करूंगी ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी के बारे में। अभी बहुत ज़्यादा लोग इससे परेशान हो रहे हैं। इसमें गले में खिसखिस से महसूस होते हैं और खांसी होना शुरू हो जाता है। कभी कभार पंखे के नीचे बैठते हैं या सोते हैं तो भी खांसी शुरू हो जाती है। तो इसके लिए बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन है पल्सेट्ला, कैलीबाइक्रोम। और अगर आपका नाक जाम होता है तो स्पोंजिया, नहीं तो एसिटिक एसिड। इन तीनों को इक्वल अमाउंट में मिक्स करके 200 में। एंड दूसरी दवाई है रूमेक्स और प्लस इग्नेसिया। इन दोनों को एक साथ मिक्स करके आपको एक एक घंटे पे लेना है। 2-2 ड्रॉप एक एक घंटे पे दोनों दवाई में से लेना है और 1 से 2 दिन के अंदर आपको काफ़ी रिलीफ महसूस होगा। थैंक यू।